अगर आप फर्स्ट बार रोटी बनाने जा रहे हैं तो सबसे पहले आटा को लगाना पड़ेगा। लगा लिया? मुंह में नहीं लगाना था। आपको गीला आटा में लगाना था। उसके बाद आटा को धीरे धीरे बेलना है। क्या हुआ? आटा बीच से फट गया? तू साला कभी नहीं सीख पाएगा। भागो यहां से। ये भगवान क्या जुल्म है।